Coast Guard ship C-135, Executive Officer ICGS Lakshi Bai, ACB H-188, ICGS Meera Behen. The officer is specialized in intelligence from MINT Pune and is a qualified hovercraft pilot trained by Griffon Hoverworks Limited at Southampton, United Kingdom. The officer has been commanded by Director General Indian Coast Guard in the year 2013 for successfully carrying out MEDVAC, that is MEDVAC, at Haldai. Presently, the officer is posted as Executive Officer on board ICG ACV H-185 based at Okha. Sir, I welcome you on the stage. A round loud of applause. Thank you, sir. Can we switch off the lights, please? Yes. Good afternoon. Being a Gujarati, I am very happy to address you, and this is the first occasion where I am addressing a audience in Gujarat. So thank you for giving me this opportunity. The topic which I have been given is I will be imparting you awareness of Indian Coast Guard and how to join Coast Guard. Bit of my lecture will be in Gujarati, some part will be maybe in Hindi and English. Maximum I will try to put it up in Gujarati so that everyone gets a very good idea about the presentation, and the main thing is Indian Coast Guard. India is on a fast track for becoming a superpower, and our maritime domain is very important. Bharat ek superpower banvani hod ma agar jai rahyu chhe ane આપણા સમુદ્રી લેન્સ છે એ બહુ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે આપણા માટે, અને એનું રક્ષણ આપણા માટે બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. ઇફ વી પ્રોટેક્ટ અવર મેરીટાઇમ ઇન્ટરેસ્ટ, ઇટ વિલ સબસિક્વન્ટલી હેલ્પ અસ ઇન એન્શ્યોરિંગ દેટ વી અચીવ અવર ટાર્ગેટ. આના માટે ભારત સરકાર તરફથી 2 કે 3 ઓર્ગેનાઇઝેશન્સ છે જે કાર્યરત છે આ ક્ષેત્રની અંદર. એક છે ઇન્ડિયન નેવી, સેકન્ડ ઇઝ ઇન્ડિયન કોસ્ટ ગાર્ડ, અને હાલમાં અમુક ઇવેન્ટ્સ પછી મરીન પોલીસનું સ્થગન કરવામાં આવ્યું છે, અને કસ્ટમ્સ અને DRI આ લોકો પણ આર પાર્ટ ઓફ ધ એન્ટાયર મેરીટાઇમ ડોમેન. બટ પ્રીડોમિનેન્ટલી આપણે જો જોઈએ તો નેવી અને કોસ્ટ ગાર્ડ એ 2 એવા પાર્ટ છે ગવર્મેન્ટના કે વિચ આર પ્રોપરલી ફંક્શનિંગ ઇન અ મેરીટાઇમ ડોમેન, જે લોકો માત્ર ને માત્ર મેરીટાઇમ ડોમેનમાં જ કામ કરે છે, અને એ લોકોની પાસે એ એક્સપર્ટીઝ છે ટુ અચીવ એની ટાર્ગેટ ગિવન ઇન અ મેરીટાઇમ ફિલ્ડ. આ સાથે હું ઉપસમાદેશક અપૂર્વ ભટ્ટ આપને એક બ્રીફ ઇન્ટ્રોડક્શન આપીશ કોસ્ટગાર્ડનું, અને એને અંદર આપણને જોડાવવું હોય તો કેવી રીતે આગળ વધવાનું છે. That I am pressing it out. અવાજ આવી રહ્યો છે. સર પાછળ લગાવી દો દેટ પાર્ટ, ઓલરેડી એક હશે એને કાઢીને. સ્કોપ ઓફ ધ પ્રેઝન્ટેશન, હું આ પ્રેઝન્ટેશનની અંદર બ્રીફલી આપણને 3 મુખ્ય પહેલું ઉપર માર્ગદર્શન આપીશ. પહેલું છે કોસ્ટગાર્ડ ઓર્ગેનાઇઝેશન, બીજું
चार्टर ऑफ ड्यूटीज कोस्ट गार्ड कई कई ड्यूटीज एट सी निभावे छे अने त्रीजु अने मोस्ट इम्पोर्टेंट जेना माटे आपणे बधा अहींया एकत्र थया छे ए छे भारतीय तटरक्षकमां जो आपणे बधाने जोड़ावू होय तो शू करवू पड़शे अने केवी तालीम लेवी पड़शे जेथी करीने आपणे आ दलनी अंदर जोड़ाई शकीए छे। इंडिया एक मेरीटाइम नेशन छे एनो मतलब ए छे के आपणी मुख्य सीमा लैंड बॉर्डर पण छे अने समुद्री तट पण छे। अराउंड 7,516 किलोमीटर्सनू कोस्टलाइन इंडियानी पासे छे। नेवी ए मेरीटाइम फोर्स छे अने एनू मुख्य काम छे भारतनी रक्षा करवी ड्यूरिंग वॉर टाइम। आपणी पासे फिशिंगनी एक अलग ज फ्लीट छे। इन केस गुजरात ने जोईए तो अराउंड 8,500 ट्रॉलर्स आर रजिस्टर्ड इन गुजरात अने अराउंड 17,000 to 17,500 नाना फिशिंग बोट्स ऑपरेट करे छे विच मेक्स इट अ ह्यूज अमाउंट ऑफ फिशिंग बोट्स विच आर ऑपरेटिंग अने ए लोकोने इफ यू हैव टू हैव अ कमांड एंड कंट्रोल ओवर देम इट इज अ हर्क्युलियन टास्क। ए बहुज मुश्किलवाड़ू काम छे। ए लोकोने प्रोटेक्शन पण आपवू दरियानी अंदर अने आपातकालीन स्थितिनी अंदर ए लोकोने बचावू ए पण एक बहु इम्पोर्टंट काम छे। अवारनवार आपणे न्यूज़नी अंदर जोईए छे के तोफान आई गयू। इट इज़ वेरी ईजी टू सी ऑन अ टेलिविजन के तोफान आई गयू बट जे माछीमारो जे लोकोनी रोजीरोटी छे अने जे लोको त्यां दरियामां जाय छे ए लोको ज्यारे पण एवी मुसीबतमां पड़े तो ए अमारू काम छे के ए लोकोने जईने बचावू अने एक पण लाइफ इंडियन कोस्ट गार्ड इज डेडिकेटेड के एक पण लाइफ एट सी शुड नॉट बी लॉस्ट। वी ट्राय हार्ड टू सेव ईच एंड एवरी पर्सन सिंगल पर्सन इफ एट ऑल ही इज देर एट सी। सेकंड इज मर्चंट ट्रैफिक। जेटला पण मेजर अने माइनर पोर्ट्स छे एनी अंदर मर्चंट शिप्स आवे छे ने जाए छे अने बहुज मात्रानी अंदर गुड्सनू ट्राफिकिंग चाले छे। आपणी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री अने मोटी इंडस्ट्रीज आजनी डेटमां बहु सारू प्रोडक्शन करी रही छे अने आपणू मार्केट बहारना नेशननी अंदर बहु वधारे छे। आ बधा गुड्स अहींयाथी बनी अने बहार ट्रांसफर करवामां आवे छे। ए मर्चंट ट्राफिकने पण आपणे संभाळवो अने एने क्यारे पण कंई रिक्वायरमेंट होय एने गाइड करवू अने हेल्प करवू ए अमारू काम छे। एंड फाइनली मेरीटाइम पोलिसिंग मेरीटाइम सेफ्टी एंड एनवायरमेंट प्रोटेक्शन आ त्रण बीजा एक पहलू छे जे कोस्टगार्ड ध्यान राखे छे अने एने हुं सबसिक्वेंट स्लाइड्स में आपने समझाईश। मेरीटाइम प्रोफाइल ऑफ इंडिया। इंडियन कोस्टगार्डनी पासे जे डोमेन छे आ एनु एक नजारो छे के अमे केटली कई हद छे अमारी जेने अमे प्रोटेक्शन आपीए छे। टोटल कोस्टलाइन इज 7,516 किलोमीटर्स जेनी अंदर मेनलैंड एटले इंडियानो जे मुख्य मेनलैंड छे ए छे अराउंड 5,422 किलोमीटर्स जेनी अंदर गुजरात महाराष्ट्र गोवा कर्नाटक केरला देन सबसिक्वेंटली तमिलनाडु एंड ऊपर वेस्ट बेंगल सुधीनो आपणो एरिया छे अने अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स अने लक्षद्वीप अने मिनिकॉय आइलैंड्स आ बधाना जेटला पण एरिया छे एनी अंदरनुं प्रोटेक्शन इंडियन कोस्टगार्डनी अंदरमां छे। इंडियानो कार्य क्षेत्र क्यां सुधी छे तो इट इज 200 नॉटिकल माइल्स फ्रॉम मेनलैंड। एज पर इंटरनेशनल रूल कोईपण कंट्री छे तो एनी 200 नॉटिकल माइल सुधीनी हद छे। एक नॉटिकल माइल दैट मीन्स रफली 1.82 किलोमीटर्स छे त्यां सुधीनी हद छे। ए एक कंट्री एनी अंदर दरेके दरेक प्रकारना रिसोर्सिसनू एक्सप्लॉइटेशन करी सके अने ए हदनी अंदर કોઈપણ કાર્ય થતું હોય એ કન્ટ્રી રિસ્પોન્સિબલ છે એનું ધ્યાન રાખવા માટે। મેજર પોર્ટ્સ આપણા 12 છે માઇનર ઇઝ 184 અને ફિશિંગ પોટેન્શિયલ દેટ મીન્સ કે આપણા જે ફિશરમેન એટ સી જાય છે અને ફિશિંગ પકડે છે દેટ ઇઝ 4.72 મિલિયન ટન્સ। દિસ ઇઝ ધ ક્વોન્ટમ ઓફ ફિશ વિચ વી કેચ અને ફિશિંગ ઇન્ડસ્ટ્રી આનાથી આગળ વધે છે અને દિસ આર ધ નંબર ઓફ આઇલેન્ડ્સ વિચ આર ફ્લેશ્ડ જેને અમારે ધ્યાન રાખવાનું હોય છે। હાલમાં ભારત સરકારે એક સાગરમાલા કરીને પ્રોજેક્ટ હાથ ધર્યો છે જેની અંદર અમુક આઇલેન્ડ્સને ડેવલપ કરવાનો પ્લાન કર્યું છે જેની અંદર અમુક
टूरिज्म में जैसे अमुक ने रिसर्च इंस्टिट्यूट्स में कन्वर्ट करवामां आवशे फ्यूल विल बी गिवन टू एज मेरीटाइम पुलिसिंग माटे तो जारे पण आ बधा डेवलप थशे एनू ध्यान राखवू पड़शे एने सिक्योरिटी आपवी पड़शे तो दिस ऑल कम्स इन एम्बिट ऑफ कोस्ट गार्ड कोस्ट गार्ड केम जोईए छे आपणे कोई पण वस्तु होय तो एने रीजनिंग इज वेरी इम्पोर्टंट के व्हाई वी नीड धीस थिंग एने एने अंडरस्टेन्ड करवू बहु इम्पोर्टंट छे दैट इज द सेम वे वी शूड नो व्हाय कोस्ट गार्ड इज रिक्वायर्ड इन इंडिया और से एनी अदर नेशन लॉन्ग कोस्ट लाइन जे मैं ऑलरेडी आपने कीधु एब्सेंस ऑफ एन्फोर्समेंट एजेंसीज एट सी कोईपण माणस ने तमे नॉर्मल माणस ने कहो कि एट सी नी अंदर जई अने तमारे कंई कार्य हाथ धरवानुं छे तो इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम इम्पॉसिबल तो नहीं कही है बट डिफिकल्ट फॉर हिम अने दरियानी अंदर सर्वाइवल माटे रिगरस ट्रेनिंग अने ए काम करवा माटेनी कुशलता हासिल करवू बहु जरूरी छे जे कोस्टगार्डना लोकोने ट्रेनिंग दौरान में आपवामां आवे छे अने वी आर द ओनली एजेंसीज विच आर ऑथोराइज्ड टू एनफोर्स इंडियन रूल्स एंड रेगुलेशन्स इन इंडियन मेरीटाइम डोमेन आपणी पासे घणी बधी फिशनी प्रजाति छे अने जे बहु इम्पोर्टंट सोर्स छे इनकमनो फिशिंग इंडस्ट्रीनो आपणा पड़ोसीना जे मुल्को छे ए लोको एनी उपर एनी नजर छे अने दे पर्पसफुली अने नोइंगली सेंड देर फिशिंग वेसल्स इन इंडियन टेरिटरी अने ए लोको आ फिशीजने पकड़ीने लई जवानुं काम करे छे विच इज इलीगल एंड नॉट अलाउड नो वन कैन कम इन इंडिया एंड जस्ट पिकअप फिश एंड गो अवे दे शूड हेव अ प्रॉपर लाइसेंस टू डू देट फिशिंग एक्टिविटी एवा जेटला पण लोको आवे छे ए लोकोने पकड़वा अने फाइनली कोर्टनी अंदर सौंपवा ए इंडियन कोस्टगार्डनुं काम छे आ ना करिए तो शू प्रॉब्लम थाय दे विल कम दे विल टेक अवे अवर रिसोर्सिस एंड गो बेक टू देर कंट्री त्यां जई अने एने ए लोको सेल करशे अने दे विल अर्न एंड अवर फिशरमेन विल बी एट लॉस वी विल लूज अवर एक्सचेकर दिस इज द मेन रीजन वाय आ काम आपणे अलाउ नथी करवा देवानुं सी बोर्न स्मगलिंग रैम्पंट इन लेट 60s 60ના દાયકાથી ભારત સરકારે અમુક રૂલ્સ એન્ડ રેગ્યુલેશન્સ એવા બનાવવાના શરૂ કર્યા છે કે જેથી કરીને ઘણી બધી વસ્તુઓની ઉપર કસ્ટમ ડ્યુટીઝ લગાવવાનું શરૂ કર્યું છે ઘણી બધી વસ્તુઓને ઇન્ડિયામાં બેન કરી દીધી છે પણ તો પણ એ વસ્તુઓની ઇન્ડિયાની અંદર જરૂર છે કે બહારથી કન્ટ્રીઝથી લઈને આવે તો એને સસ્તામાં વેચી શકે જેને લઈને એ લોકો એનું સ્મગલિંગ કરે છે એ લોકોને એટ સી રોકી અને પકડવા એ બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે અને એ મુખ્ય કામવાનું એક એ છે પાર્ટ डिस्ट्रेक्शन टू नेवल फोर्सिस नेवीनु मुख्य काम छे वॉर नेवी शुड बी गिवन टाइम टू परफॉर्म बेस्ट इन वॉर टाइम अने एना माटे रेग्युलर समयगाळो होय त्यारे ए लोकोनुं प्रिपेरेशन इज वेरी इम्पोर्टंट ए लोकोना रिसोर्सिस वेड़फावाना जोईए एना माटे एक અલગથી દલની જરૂરત હતી કે જે આવા પીસ ટાઈમની અંદર આ જે પણ કામ છે મેરીટાઈમ ડોમેનના એ હાથ ધરે એટલા માટે કોસ્ટગાર્ડનું સ્થાન કરવામાં આવ્યું કોસ્ટ ઇફેક્ટિવનેસ ઓફ ડિપ્લોયમેન્ટ નેવીના શિપ્સ છે એ લોકો બહુ મોટા છે એ લોકોની ફ્યુલ કન્ઝમ્પશન કેપેસિટી અને એ બધું અલગ રીતનું છે એ સેમ આપણે નોર્મલ યુઝની અંદર મટીરિયલાઇઝ કરીએ તો ઇટ વિલ નોટ બી કોસ્ટ ઇફેક્ટિવ વેરેઝ કોસ્ટગાર્ડના જે પણ શિપ્સ છે ક્રાફ્ટ છે એરક્રાફ્ટ છે દે આર ઓલ સ્પેસિફિકલી ડિઝાઇન્ડ એન્ડ મેડ ટુ અટેન્ડ ધ નીડ્સ ઓફ ડે ટુ ડે મેરીટાઈમ રિક્વાયરમેન્ટ્સ જેથી કરીને એ સેમ એટલું જ કામ બહુ જ કોસ્ટ ઇફેક્ટિવલી કરે છે અને ફાઇનલી અનક્લોઝ યુનાઇટેડ નેશન્સ કન્વેન્શન લૉ ઓફ સી ધીસ ઇઝ રૂલ્સ એન્ડ રેગ્યુલેશન્સ વિચ આર મેડ બાય ઇન્ટરનેશનલ કમ્યુનિટી ઇન્ટરનેશનલ સી લેન્સ છે એની અંદર કેવી રીતે આપણે વર્તવું કઈ વસ્તુ થઈ શકે કઈ ના થઈ શકે એ આ સેક્શન્સની અંદર સમજાવવામાં આવ્યું છે અને એના ઇમ્પ્લિમેન્ટેશન કેવી રીતે કરવા એ અમારા હાથમાં છે કોઈ પણ એને કરવામાં ફેલ થાય તો ઇટ ઇઝ અવર રિસ્પોન્સિબિલિટી ટુ ચેક દેટ પર્ટિક્યુલર શિપ ઓર પર્ટિક્યુલર વેસલ અને એ લોકો જો એ ધ્યાન ના રાખીને આપણા માછીમારોને કે આપણી ફિશિંગ શિપ્સને હેરાન કરે તો પણ એને રોકવા એ અમારું કામ છે
ओरिजिन ऑफ इंडियन कोस्ट गार्ड. सप्टेम्बर 1974 में सेंट्रल गवर्मेंटे एक रुस्तमजी कमिटी स्थापना कर स्थगन करू अने एने कीधु के तमे एक आखो स्टडी अंडरटेक करो के सो देट वी कैन मेक अ न्यू ऑर्गेनाइजेशन विच विल बी डिफरेंट फ्रॉम नेवी एंड विल इम्पार्ट रूल्स एंड रेग्युलेशन्स एट सी. ए लोग आखो प्रोजेक्ट स्टडी करो अने पछी पोताना रिकमेंडेशन्स पार्लामेंट में अने गवर्मेंट ने आप्या अने फाइनली एक 1 फेब्रुआरी 1977 में कोस्ट गार्ड की स्थापना करवामां आई. मेन काम एन्फोर्समेंट ऑफ मेरीटाइम लॉ, सेफ्टी ऑफ लाइफ एंड प्रोटेक्शन प्रॉपर्टी एट सी, परफॉर्म नॉन मिलिट्री रोल एट सी. एक ज मुख्य कारण हतुं जेना कारणे कोस्टगार्ड ने बनाव्युं हतुं, देट इज प्रोटेक्ट नेशनल इंटरेस्ट इन मेरीटाइम झोन्स. बिगिनिंग 18 ऑगस्ट 1978 में इंडिपेन्डेंट कोस्टगार्ड केम इन टू फोर्स अने पार्लामेंटे कोस्टगार्ड एक्ट ने पारित कर्यु. इनिशियली बे शिप्स अने 5 फास्ट क्राफ्ट्स ने नेवी थी लेवामां आया था अने ए लोगों ने कोस्टगार्ड ड्यूटीज माटे एम्प्लॉयड करवामां आया था. इंडियन कोस्टगार्ड आ डेफिनेशन छे जे पार्लामेंटे एक्ट वखते क्लियर करी थी. एन आर्म्ड फोर्स ऑफ यूनियन अंडर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्स फॉर एन्श्योरिंग द सिक्योरिटी ऑफ मेरीटाइम झोन्स ऑफ इंडिया विथ अ व्यू टू प्रोटेक्ट मेरीटाइम एंड अदर नेशनल इंटरेस्ट इन सच झोन्स एंड फॉर मैटर्स कनेक्टेड देयर विथ. कोस्ट गार्ड ऑर्गेनाइजेशन, अमारू ऑर्गेनाइजेशन समझवू आपणा माटे बहु इम्पोर्टंट छे. आ इंडियानो मैप छे. न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर्स, गांधीनगर, मुंबई, चेन्नई, कैलकटा एंड पोर्ट ब्लेयर, दीस आर द 5 रीजनल हेडक्वार्टर्स जे डायरेक्टली दिल्ली ना हेडक्वार्टर्स नी अंडर में काम करे छे. एंड देन सबसिक्वेंटली एंटायर कोस्ट इज कवर्ड बाय डिफरेंट स्टेशन्स, एर स्टेशन्स एज फ्लैश्ड. अने आने हूँ डिटेल में नेक्स्ट स्लाइड में आपने बताऊँ छू. आ मैं जे तमने कीधु ए 5 इम्पोर्टेंट हेडक्वार्टर्स वर्किंग अंडर मेन हेडक्वार्टर देट इज दिल्ली. सेकंड डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स, जिला मुख्यालय जे डायरेक्टली काम करे छे रीजनल हेडक्वार्टर्स नी अंदर. आवा टोटल 14 छे. पोरबंदर, मुंबई, गोवा, न्यू मैंगलोर, कवरती, कोची, पौंडीचेरी, चेन्नई, वाइजैक, पारादीप, हल्दिया, डिगलीपुर, पोर्ट ब्लेयर एंड कैम्बल बे. कोस्ट गार्ड स्टेशंस अराउंड 30 ऑल ओवर द कोस्टल बेल्ट. एयर स्टेशंस, शिप्स नी स्पीड बहु ओछी होय छे. जस्ट सेम काम एरक्राफ्ट विद इन अ स्पेन ऑफ 2 आवर्स करी दे. लाइक इफ आई हैव टू स्टार्ट फ्रॉम ओखा, हूँ अत्यारे प्रेजेंटली ओखा में पोस्टेड छू अने आई हैव टू गो टू इंटरनेशनल बॉर्डर एंड कम बैक, इट विल टेक 1 डे फॉर मी. वेर एज द सेम थिंग इफ इट हैज बीन टोल्ड टू एरक्राफ्ट, तो ए 1 आवर के 1.5 आवर में आखो एरिया सर्च करी अने पाछो आई जशे. देट इज वाय एरक्राफ्ट इज वेरी इम्पोर्टंट. अने आटली जगह एर स्टेशन्स कोस्टगार्डना छे. कोस्ट गार्ड रोल एंड चार्टर ऑफ ड्यूटीज. नाउ इन डिटेल व्हाट इज द कोस्ट गार्ड ड्यूटीज. फर्स्ट, प्रोटेक्शन ऑफ फिशरमैन इंक्लूडिंग असिस्टेंस टू दोस इन डिस्ट्रेस एट सी. फिशरमैन नू प्रोटेक्शन, बाहर थी फॉरेन फिशिंग ट्रॉलर्स इंडिया में घुसी आवे तो ए लोगों ने रोकवा. अने सेकंड थिंग, कोईपण इलीगल एक्टिविटी क्यारे पण कोईना मगज में हो ए ना थवा देवी. एना माटे वी आर ऑल अवेर ऑफ मुंबई अटैक. आपणे बधाए जोयुं के 26/11 मुंबई में शू थयुं. बहारनी देशना लोको आपणी फिशिंग बोट ने यूज करीने आया एंड देन दे क्रिएटेड अ बिग प्रॉब्लम. ए सेम वस्तु ना थवा देवा माटे सर प्लीज कैन वी स्टॉप दैट रीशफलिंग. એ ના થવા દેવા માટે એ પછી ઘણા બધા ઇમ્પોર્ટન્ટ સ્ટેપ્સ લેવામાં આવ્યા છે.
જે ક્યારે પણ પબ્લિક ડોમેનની અંદર બહાર નથી આવતા, અને એ વસ્તુને અચીવ કરવા માટે 24/7 ધ ઓર્ગેનાઇઝેશન ઇઝ વર્કિંગ. સેકન્ડ ઇઝ સેફ્ટી ઓફ ફિશરમેન. જેમ મેં પહેલાં કીધું, લાઈફ એટ સી ઇઝ વેરી ડિફિકલ્ટ, એ બહુ જ મુશ્કેલીમાં હોય છે. અને કોઈ પણ એક વ્યક્તિને ક્યારે પણ અમારી પાસે મેસેજ આવે કે એ ડિસ્ટ્રેસમાં છે, ક્યારેક એ લોકોની બોટની અંદર હોલ થઈ જાય, બોટ ડૂબવા માંડે, ક્યારે એન્જિન ફેલ થઈ ગયું, બોટ સ્ટોપ થઈ ગઈ અને કશું કરી નથી રહી, ડ્રિફ્ટ થઈ રહી છે. આપણે નોર્મલ વેહિકલ ચલાવીએ છીએ, તમે બધા કોઈક ને કોઈક પ્રકારનું વેહિકલ ચલાવ્યું હશે. પંચર પડી ગયું, એન્જિન બંધ થઈ ગયું, વોટ ડુ વી ડુ? આપણે પાર્ક કર્યું, આપણે જતા રહ્યા અને હેલ્પ લઈને આવ્યા અને વી સોલ્વ અવર પ્રોબ્લેમ. ઇટ ઇઝ વેરી ઇઝી. એટ સી ક્યારેક આવું કંઈ થાય તો વોટ ઇઝ ધ ઓપ્શન? આપણી આસપાસમાં માઇલો સુધી કોઈ નથી દેખાઈ રહ્યું, વોટ વિલ વી ડુ? રિસન્ટલી યુએસની અંદર એક બોટની એન્જિન ફેલ થઈ ગયું. એનો જે કેપ્ટન હતો, હી સર્વાઈવડ ફોર અરાઉન્ડ 77 ડેઝ એટ સી વિધાઉટ ફૂડ, વિધાઉટ વોટર, અને એને કોઈ શોધી પણ નહોતું શક્યું. આફ્ટર 77 ડેઝ એક મોટું શિપ જઈ રહ્યું હતું, એણે એને સાઇટ કર્યો અને હી વોઝ પિક્ડ અપ. હી કુડ હેવ લોસ્ટ હિઝ લાઈફ. સેમ આપણે અહીંયા આગળ સિટીની અંદર રોડ ઉપર કંઈક પ્રોબ્લેમ થયો તો દેર આર એન નંબર ઓફ પીપલ હુ વિલ સી યુ અને દે વિલ હેલ્પ યુ આઉટ. એટ સી એવું નથી, માઇલો સુધી તમને ખબર જ નહીં પડે કે કોઈ વ્યક્તિ છે. તો તમારી બોટ જ્યારે ડ્રિફ્ટ થતી હોય બંધ કરીને, ઇટ મે હેપન કે આપણે ક્રોસ ઓવર કરીને આપણા પડોશી દેશમાં જતા રહીએ. વિધાઉટ પાસપોર્ટ, વિધાઉટ લાઇસન્સ, દે વિલ કેચ યુ એન્ડ દે વિલ એપ્લાય ધ રૂલ્સ એન્ડ રેગ્યુલેશન્સ ઓન યુ. એ લોકોના માટે તમે ઇલીગલ ઇન્ટ્રુડર છો. એ બધું ના થાય, દેટ ઇઝ વાય ફિશરમેન ગીવ અસ અ કોલ કે અમે આ પોઝિશનમાં છીએ અને અમને હેલ્પ કરો. ઓર એલ્સ ઇફ દે આર મિસિંગ, એ લોકો અમુક દિવસ પછી પાછા આવવાના હોય, એ લોકોના ફિશિંગ એસોસિએશન્સ છે, દે વિલ લેટ અસ નો કે સો એન્ડ સો ડેટ પર એક બોટ ગઈ છે, અમારી પાસે એનો કોન્ટેક્ટ નંબર આખો તૂટી ગયો છે, કમ્યુનિકેશન હેઝ બીન ડિસ્ટોર્ટેડ અને વી થિંક દે આર ઇન ડિસ્ટ્રેસ, પ્લીઝ હેલ્પ. વી સેલ અવર શિપ્સ, એરક્રાફ્ટ ફ્લાય કરે, દે વિલ સર્ચ ધ એન્ટાયર એરિયા, આખો એરિયા સર્ચ કરશે અને એની આઈડેન્ટિટી એસ્ટાબ્લિશ કરવામાં આવશે અને ધ પીપલ આર રેસ્ક્યુડ. ફિશિંગ બોટ જો હશે તો એને ટો કરીને પાછી લઈને આવવામાં આવે છે, શિપ એને રોપથી બાંધી અને પાછી લઈને આવે અને દેન ઇટ ઇઝ રેક્ટિફાઈડ. બટ મેઇન પર્પઝ ઇઝ ટુ સેવ લાઈફ એટ સી. Every individual is a family member of someone and he has to be given protection, he has to be saved. We are the only help he has at sea. Preserve and protect the marine environment. Marine environment, marine ecology એ બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ હિસ્સો છે અને એનું પ્રોટેક્શન એ બહુ જ ઇમ્પોર્ટન્ટ વસ્તુ છે દરેક નેશન માટે. જો આપણે આપણી દરેકે દરેક ઇકોલોજીકલ સિસ્ટમ્સને પ્રિઝર્વ કરીશું તો અવર ફ્યુચર ઇઝ ગુડ. વી વિલ હેવ ઓલ ધ રિસોર્સિસ એટ અવર ડિસ્પોઝલ, જે કદાચ આપણે ઘણા સમય સુધી યુટિલાઇઝ કરી શકીશું. બટ સેમ ટાઈમ ઇફ વી ડોન્ટ પ્રોટેક્ટ ધેમ, ઇફ વી ડિસ્ટ્રોય દેટ થિંગ, તો ધ ફ્રૂટ વિચ વિલ, જે આપણને સારું કામ માનો 20-25 યર્સ સુધી થઈ શકતું હોય, એ 5 વર્ષ કે 10 વર્ષની અંદર જ ખતમ થઈ જશે. દેર આર એન નંબર ઓફ ફિશીસ વિચ આર અવેલેબલ. જો મરીન પોલ્યુશન થશે તો એ ફિશીસ મરી જશે, આખી એક ઇકોલોજીકલ સિસ્ટમ છે બ્રેક થઈ જશે અને સબસિક્વન્ટલી મોર પ્રોબ્લેમ્સ વિલ બી ક્રિએટેડ. વી લિસન અબાઉટ વેધર પ્રોબ્લેમ્સ, ટેમ્પરેચર રાઇઝ થઈ રહ્યા છે, ધીસ ઇઝ ઓલ પાર્ટ ઓફ ઇકોલોજીકલ સિસ્ટમ્સ એન્ડ એટ ઈચ એન્ડ એવરી પ્લેસ સિસ્ટમ્સ હેવ ટુ બી પ્રોટેક્ટેડ. એટ સી વી હેવ ટુ એન્શ્યોર દેટ મરીન પોલ્યુશન ના થાય અને કોઈ કરતું હોય તો એને પકડી અને વી હેલ્ડ ધેમ રિસ્પોન્સિબલ અને એની ઉપર વી પુટ અ પેનલ્ટી. ટુ પ્રિવેન્ટ એન્ડ કંટ્રોલ મરીન પોલ્યુશન, assist customs and authorities in anti-smuggling operations. Customs are trained to work on land. At sea, they have limited expertise. એ લોકોની પાસે ક્યારે પણ ઇનપુટ આવે કે કંઈક ઇલીગલ એક્ટિવિટી થવાની છે, તે આસ્ક અસ ફોર એસિસ્ટન્સ. અમે એ લોકોને અમારી શિપ્સમાં કે જે નાની ચાર્લી બોટ્સ છે એની અંદર લઈ જઈએ. વી ગેટ અલોંગ વિથ ધ બિગર વેસલ્સ વિચ આર સસ્પેક્ટેડ, જેની ઉપર ડાઉટ છે કે આ લોકો કોઈ ઇલીગલ એક્ટિવિટી કરી રહ્યા છે. વી બોર્ડ ધ વેસલ્સ, કસ્ટમ ઓફિશિયલ્સ બોર્ડ ધ વેસલ એન્ડ ઇન્વેસ્ટિગેશન ઇઝ કેરીડ આઉટ.
एनफोर्सिंग प्रोविजन्स ऑफ एनेक्टमेंट्स इन फोर्स इन द मेरीटाइम ज़ोन्स। भारत सरकार घणा बधा रूल्स एंड रेग्युलेशन्स पारित करे छे। ए दरेके दरेक रूल्स एंड रेग्युलेशन्स ने एप्लिकेबल करवा मेरीटाइम ज़ोन में ए कोस्टगार्डनुं काम छे। सेफ्टी ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी एट सी। मेनी पेसेंजर्स आर ट्रावेलिंग। जेम एरक्राफ्ट थी आपणे ट्रावेल करीए छे, सेम वे शिप्स आर यूटिलाइज्ड फॉर पेसेंजर्स। मेनली इन इंडिया इट हैपन्स बिट्वीन मेनलैंड चेन्नई टू अंडमान एंड निकोबार एंड ऑन वेस्टर्न फ्रंट लक्षद्वीप एंड मिनिकॉय आइलैंड्स। ए लोकोने एट सी क्यारे कहीं प्रॉब्लम थाय तो देर प्रोटेक्शन इज बीन गिवन बाय कोस्टगार्ड। असिस्टिंग कलेक्शन ऑफ साइंटिफिक डेटा। आपड़ा साइंटिस्ट घना बदा डिफरेंट डिफरेंट रिसर्चिज हाथ धरे छे। ए लोकोने एना माटे स्टडी कंडक्ट करवा माटे घणी वक्त समुद्र में जवू पड़े छे। बधानु असिस्टन्स कोस्टगार्ड प्रोवाइड करे छे। ईसरोए कोई सैटेलाइट लॉन्च कर्यू, बूस्टर रॉकेट्स एना डिसएंगेज थया, पाणी में पड़ा, दे आर कलेक्टेड रिकवर्ड बाय इंडियन कोस्टगार्ड। दीस आर द वेरियस अधर थिंग्स विच वी अंडरटेक। आर्टिफिशियल आइलैंड्स। बॉम्बे हाई नू नाम सांभळ्यू हशे, ऑफ मुंबई छे, जे पेट्रोल एक्सप्लोरेशन करे छे। ए आपणे ए इंस्टॉलेशन ने बनाई दीधुं, बट एट सी इफ दे आर हैविंग सम प्रॉब्लम, दे रिक्वायर सम हेल्प, क्यारे एमां आग लागी गई, तो हु विल गो टू द रेस्क्यू ऑफ दीस आइलैंड्स आर्टिफिशियल इंस्टॉलेशन्स। कोस्टगार्ड हैज़ टू प्रोवाइड सेफ्टी एंड सिक्योरिटी टू दीस आइलैंड्स। भारत सरकारे रूल पास कर्यो छे के कोईपण अनआइडेंटिफाइड बोट के पर्सन विल नॉट एंटर 500 मीटर्स अलॉन्ग दीस आर्टिफिशियल इंस्टॉलेशन्स। ए लोकोने क्यारे पण कोई अप्रोच करशे तो आ इंस्टॉलेशन्स गीव कॉल टू कोस्टगार्ड एंड वी हैव टू गो एंड चेक दीस पीपल हु आर एंटरिंग दीस जोन्स। इट इज टू एन्श्योर टू प्रोवाइड सेफ्टी टू दीस इंस्टॉलेशन्स। कारण के जो इन केस एनी प्रॉब्लम एक नानू अमथू पण कोई एने डैमेज कर्यो तो इट विल रिपरकेशन्स आर ह्यूज। द एंटायर फंक्शनिंग विल स्टॉप फॉर नंबर ऑफ डेज एंड फाइनली इट विल बी अ प्रॉब्लम फॉर अवर ओन गवर्नमेंट एंड इंडस्ट्री। अने दीस आर ऑल इन्वॉल्व इन ऑइल एक्सप्लोरेशन। ऑइल कलेक्ट करे छे। जो ये पाइपलाइन्स ने डैमेज थयू तो ह्यूज अमाउंट ऑफ मरीन पोल्यूशन ऑल्सो कैन हैपन, विच इज ऑल्सो अ बिग प्रॉब्लम फॉर अवर कंट्री। लीड रोल्स आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड। पोल्यूशन रिस्पॉन्स। आनी अंदर कोस्टगार्ड इज द ओनली नोडल एजेंसी विच इज रिस्पॉन्सिबल एट सी। मेरीटाइम सर्च एंड रेस्क्यू 1554 इज द टोल फ्री नंबर। एनी वेर एनी फिशरमैन कैन डायरेक्टली गीव अ कॉल अने वी द कॉल डायरेक्टली अमारी ऑफिस में ट्रांसफर थी जैसे। दे पुट अप देर प्रॉब्लम टू अस एंड वी प्रोवाइड द सिक्योरिटी एंड सेफ्टी टू देम। कोस्टल सिक्योरिटी पोस्ट 2611। इंडियन कोस्टगार्ड हैज़ बीन डेजिग्नेटेड एज नेशनल एजेंसी एंड कोऑर्डिनेटिंग अथॉरिटी फॉर ओवरऑल मेरीटाइम सिक्योरिटी इंक्लूडिंग कोस्टल एंड ऑफशोर सिक्योरिटी। आखा समुद्र तटनी सिक्योरिटी एट सी इज इन हैंड्स ऑफ इंडियन कोस्टगार्ड। चार्टर ऑफ ड्यूटीज वॉर टाइम। वॉर टाइम नी अंदर रोल इंडियन कोस्टगार्डनो चेन्ज थी जाए छे। नेवी टेक्स अ फ्रंट रोल, वी टेक अ बैक सीट बिकॉज नेवी इज ट्रेन टू वर्क इन अ वॉर टाइम सीनेरियो। मेन वर्क वॉट कोस्टगार्ड डज इन वॉर इज असिस्ट नेशनल वॉर एफर्ट, प्रोवाइड लोकल डिफेन्स टू पोर्ट्स। पोर्ट्स ने अमे लोको कॉर्डन ऑफ करी अने कोईपण अनआइडेंटिफाइड शिप्स ने के बोट ने एमां एंटर ना थवा देवी ए अमारे ध्यान राखवानुं छे। कंट्रोल शिपिंग एंड एक्जामिनेशन सर्विसीस। शिपिंग्सनी लेन बनाई देवामां आवे छे, डेजिग्नेटेड रूट्स ए लोकोने आपी देवामां आवे छे कि ए रूटथी ज पास थशे, देट वी हेव टू एन्श्योर। डिफेंड ऑफ शोर इंस्टॉलेशन्स। वे टू जॉइन कोस्टगार्ड, दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर विच वी हैव गैदर्ड हियर। ऑपॉर्चुनिटीज। बे प्रकार की एंट्रीज से कोस्टगार्ड की अंदर। फर्स्ट इज ऑफिसर एंट्री, सेकेंड इज अ सेलर एंट्री। दरेकनी अंदर अलग अलग कार्य है अने अलग अलग तमारे शैक्षणिक लायकात धरावी पड़े एनी अंदर जॉइन थवा माटे। आवनारी स्लाइड्स नी अंदर हूँ आपने बताईश के वॉट ऑल हैज़ टू बी योर प्री रिक्विजिट इफ यू वॉन्ट टू अप्लाय फॉर अ कोस्टगार्ड ऑफिसर और अ कोस्टगार्ड सेलर। प्राइमरी लेवल ए क्यारे पण कोई
कैंडिडेट सिलेक्ट थाय कोस्ट गार्ड नी अंदर तो हिज फर्स्ट रैंक विल बी कॉल्ड असिस्टेंट कमांडेंट. दिस इज द फर्स्ट लेवल. मेल कैंडिडेट्स फॉर जीडी, जीडी इज जनरल ड्यूटी. आई एम अ जीडी ऑफिसर. मारू मुख्य काम शू छे, शिप चलाव. जारे पण एट सी होय तो द एंटायर शिप इज इन माय कंट्रोल, वॉट एवर नंबर ऑफ सेलर्स. आप सबको पता है यहीं पास में ही एच एन गुजरात इटसेल्फ. सो आफ्टर माई ट्वेल्थ, आई एम अ साइंस स्टूडेंट. आफ्टर माई ट्वेल्थ आई डिड माई कमर्शियल पायलट ट्रेनिंग, गॉट माई लाइसेंस एंड आई हैव अ सर्विस बैकग्राउंड इन माई फैमिली. मेरे जो मामा जी इज़ अ फाइटर इंस्ट्रक्टर, माई डैड इज़ एन एक्स सर्विस मैन. तो सर्विस की तरफ इंक्लिनेशन हैज ऑलवेज बीन देयर, बट एज सर सेड दैट इन आर टाइम्स वी वर नॉट दैट एनलाइटेंड कि हमें कोई गाइडेंस देता कि आप फौज में जाके ये सारी चीज़ें कर सकते हो. तो मुझे ये अवेयरनेस नहीं था कि आप फौज में आके भी पायलट बन सकते हो. आई गॉट माई कमर्शियल पायलट लाइसेंस एंड वंस आई जॉइन द सर्विस तब मुझे पता पड़ा कि फ्लाइंग इज़ नॉट जस्ट अबाउट टेक ऑफ, क्रूज़ किया, लैंड किया. सर्विस में आके मैंने फायरिंग सीखी है, लोगों को सर्च एंड रेस्क्यू, उनको बचाना. एज सर सेड, सी में किसी इंसान को ढूंढना इट इज़ अ वेरी डिफिकल्ट टास्क. मतलब व्हेन वी आर फ्लाइंग इट्स नॉट इवन अ माइन्यूट डॉट, 0.5 सेंटीमीटर जितना दिखता है वो आपको, उसको बचाना इन दैट रफ सी. वी इट्स लाइक वी वर्क इन म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन. द एयरक्राफ्ट जो शिप है, होवर क्राफ्ट है हमारा, फास्ट अटैक क्राफ्ट है हमारे, वी ऑल वर्क टुगेदर. एंड देन अगेन वी हैव पोल्यूशन रिस्पॉन्स. सो देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग दैट सर्विस हैज टॉट मी एंड द अमाउंट ऑफ रिस्पेक्ट यू गेट, द काइंड ऑफ लाइफस्टाइल यू हैव. लाइक राइटली अगेन सर पॉइंटेड आउट दैट यू नो ही हैज चेंज्ड एज अ पर्सन. शायद अगर आप लोग हमें सर्विस में ज्वाइन करने से पहले मिलते हैं, हम ऐसे नहीं होते आपके सामने. सो देयर इज अ लॉट ऑफ गुड थिंग्स दैट सर्विस हैज टॉट अस एंड दैट्स इट. इट्स अ गुड एक्सपीरियंस. सो इफ एनी क्वेश्चंस यू हैव, आई एम right there to answer them. Quick questions? Okay, thank you. Jai Hind. Thank you, madam. I thank both of you all on behalf of Charotar Education Society. I invite our secretary, Mr. Ketan Bhai Patel, to give a memento. Thank you, sir. Still, anyone, if they are having any query, you are most welcome. The institute has given us the privilege to put up a stall. I will be addressing any queries for coming 2 days till the time I am over here. Thank you. Best of luck. Thank you.